कबूतर और तोता एक आम का पौधा लगाते हैं और एक दिन कबूतर पानी डालता है और दूसरे दिन तोता पानी डालता है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है और फल लगाते हैं। फिर तोता और कबूतर दिन मजे से आम खाते हैं और घर चले जाते हैं। तभी एक बड़ा गोरिल्ला वहां आता है और पेड़ को जड़ से उखाड़ फेंकता है। जब कबूतर और तोता आते हैं तो टूटा हुआ पेड़ देखकर उदास हो जाते हैं और रोने लगते हैं। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।